الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى فأعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من حمده ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما وجاءت سيارة فارسلوا واردهم فأدلى دلواه قال يا بشرى هذا غلام وأسروه بضاعة والله عليم بما يعملون وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وكانت هيئة لك وقالت حيث لك قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين اللہ رب العزت کے فضل و کرم سے آیت نمبر 18 تک ہم نے آخری درس کے اندر پڑھا تھا آیت نمبر 19 سے آیت نمبر 24 تک آپ بھائیوں کے سامنے پڑھا ہے اللہ رب العزت کی دی ہوئی توفیق سے ہم یہ سورہ یوسف پڑھ رہے تھے اور اس صورت میں اللہ رب العزت نے جو بیش بہا عبرت نصیحتیں اپنے مخاطبین کے لیے رکھی ہیں ہم اللہ کی دی ہوئی توفیق سے اس کو سمجھنے سیکھنے کی کوشش کر رہے تھے اس صورت سے ہمیں قوموں کے عروج و زوال کی داستان کا بھی پتہ لگتا ہے کہ کس طریقے سے اللہ رب العزت مفلسی میں پڑے ہوئے لوگوں کو بادشاہی کے تخت پہ بٹھا دیتا ہے اور جو بادشاہی کے تخت پہ بیٹھے ہوئے لوگ ہیں ان کو کس طریقے سے وہ قلاش اور مفلس کر دیتا ہے سمجھ میں آتی ہے بات کہ جو اللہ رب العزت نے اپنے لیے بیان کیا ہے تو عز من تشاء و تذل من تشاء بیدک الخیر وہ جسے چاہے عزت دے جسے چاہے ذلیل کر دے ہر قسم کی بھلائی اس کے ہاتھ میں ہے ہم پڑھ رہے تھے یوسف علیہ السلام کے بھائیوں نے آپس کے صلاح و مشورے کے بعد یوسف علیہ السلام کو اپنے ساتھ لے جا کے کنویں میں پھینک دیا اور والد کو اپنے آ کر یہ ایک کہانی بنا کر سنا دی کہ ہم مصروف تھے کام کاج میں کھیل کود میں اور یوسف کو ہم پیچھے مال و متاع کے ساتھ چھوڑ گئے تھے ہمارے پیچھے سے بھیڑیا آ کے اس کو کھا گیا اور خون میں بھری ہوئی قمیض ہے نا والد کو دکھانے لگے والد نے یہ بات کہی کہ بھیڑیا بڑا سمجھدار تھا میرے بیٹے کو وہ چبا چبا کے کھا گیا اور اس کی جو قمیض ہے اس کے اوپر ایک ناخن کا نشان تک نہیں ہے تو واضح طور پہ یہ بات انہوں نے کہ بل سولت لکم انفسکم امرا تم نے اپنی طرف سے ایک بات بنا لی ہے صبر جمیل
बस सब्र करना सबसे बेहतर है। वल्लाहुल मुस्तआन वाला मा तसिफून, और अल्लाह ही से हम मदद चाहते हैं उसके ऊपर जो तुम यानी बयान करती हो। जो भाई सूरत जुमर के दरस में थे उन्हें याद होगा हमने पढ़ा था सबर के मायने मफहूम के हवाले से। देखें एक हदीस जो है वो तवज्जो दिलाती है। आयशा सिद्दीका रदी अल्लाह ताला ना फरमाती हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सबर मुसीबत गुजर जाने के बाद नहीं है, सबर वो है जो मुसीबत के वक्त हो। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुरान पाक के अंदर फरमाया वइज़ा असाबतहुम मुसीबतुन कालू इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन उलाएका अलैहिम सलावातुम मिन रब्बिहिम व रहमा व उलाएका हुमुल मुहतदून, कि मेरे नेक बंदे तो वो हैं कि जब इन्हें कोई भी मुसीबत पहुंचती है तो ये कहते हैं बेशक हम ही अल्लाह के हैं और बेशक हम ही अल्लाह की तरफ लौट जाना है, फिर इस मुसीबत का तो कोई मामला है ही नहीं। अल्लाह ने फरमाया यही मेरे वो बंदे हैं कि जिन पर मेरी तरफ से रहमतें और बरकतें नाजिल होती हैं और यही लोग हिदायत के ऊपर हैं। सूरह बकरा ही के अंदर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया वस्तईनु बिस्सब्र वस्सलात, अल्लाह रब्बुल इज्जत से मदद तलब करो सबर और नमाज के जरिए से। तो ये सबर का बड़ा मकाम मर्तबा है। अगर हम इसके मायने की तरफ जाएं तो मायने ये है कि आदमी अल्लाह की रजा वाले मकसद को यानी अल्लाह की रजा को अपना मकसद बनाए, और वो जो काम है अगर वो करने का है तो उसे करे, अगर वो ना करने का है ना तो उससे रुक जाए। यानी कि एक काम को वो करना चाहता था, अल्लाह ने वो करने से मना किया है, अब इस पे रुक जाए। और एक काम के करने का अल्लाह ने हुक्म दिया है, इसके लिए इसमें मुश्किलात तकलीफें परेशानियां आती हैं, ये वो मुश्किलात तकलीफें परेशानियां बर्दाश्त करता लेकिन उस काम पर रुक जाता, वही काम करता, ये सब्र है। भूखा रखा गया, ये सब्र है। क्या सब्र है? कि भूखा रहेगा हराम नहीं कमाएगा, भूखा रहेगा हलाल कमाएगा, प्यासा रहेगा, ये सब्र है कि प्यास अपनी बुझाएगा हलाल तरीके से, हराम तरीके से नहीं बुझाएगा। दीगर शहवात भी इसी तरह है। जितनी शहवानी अशिया अल्लाह ने दुनिया में पैदा की हैं, वो चीजें जो मुजयन कर दी गई हैं दुनियावी रंगीनियों के साथ, उनमें से जो हलाल है उनको इख्तियार करता है इस्तेतात भर अल्लाह को राजी करने की नीयत से, और जो हराम है जिनसे अल्लाह ने रोक दिया उस पर सिर्फ इस वजह से देखता रहेगा बर्दाश्त। दुनिया कर रही होगी, खुद करेगा? सब कर रहे हैं, खुद नहीं करेगा। क्यों? अल्लाह ने इससे मना किया। फसबरुन जमील, सबसे खूबसूरत फेल क्या है? देखो जमील अरबी में कहते हैं खूबसूरती को, अच्छाई को। फसबरुन जमील, सबर ये ऐसा कल्बी फेल है जो इंसान के लिए सबसे अच्छा है। याकूब अलैहि सलाम ने जो जुमला बोला अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उसको कुरान बना के उतार दिया, फसबरुन जमील वल्लाहुल मुस्तआन वला मा तसिफून। और ये जो सबर है ना, आप समझें इस सबर की आगे तशरीह है वल्लाहुल मुस्तआन, ये इसकी तशरीह है कि अल्लाह हमारा मददगार है। समझे हैं बात को? इस सबर की तशरीह आयत का अगला हिस्सा है वल्लाहुल मुस्तआन, अल्लाह ही हमारा मददगार है, जबी तो वह सबर करे बैठा। अगर उसको यह अकीदा नहीं होगा वो सबर नहीं करेगा। आप देखें औलाद नहीं हो रही, सुनो तवज्जो से, औलाद नहीं हो रही, अल्लाह से दुआएं मांग रहा है नहीं हो रही, क्या हुआ भाई? अब वो डॉक्टरों की तरफ गया, औलाद नहीं हो रही। अब वो ताबीज घंटों की जादू टोनों की तरफ चला गया, औलाद नहीं। अब उसने जाके फला कब्र पे अपना सर झुका दिया, फला जगह डोरी धागा बांध दिया, क्या मतलब है? अगर अल्लाह औलाद नहीं दे रहा था तो सब्र करते ना। इब्राहिम अलैहिस्सलाम को पहला बेटा पैदा हुआ है 96 साल की उम्र में। जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम की उम्र कितनी थी? जब इस्माइल अलैहिस्सलाम पैदा हुए 96 साल की उम्र। अब अय्यूब अलैहिस्सलाम की बीमारी कब खत्म हुई? जब उनका पूरा खानदान खत्म हो गया।
अय्यूब अलैहिस्सलाम की बीमारी कब खत्म हुई? जब उनका पूरा खानदान खत्म हो गया, बेटे सब मर गए, एक बेचारी बीवी बची, अहलो याल दीगर तो छोड़ गए। जब जाकर उनकी जो ना वो बीमारी तकलीफ दूर हुई है, मूसा अलैहिस्सलाम महलों के अंदर परवरिश पाने वाला वो लड़का, और वो 10 साल भेड़े एक चराता रहा, फिर 10 साल अलग भेड़े उसने चराई, 20 साल तक वो भेड़े चराता रहा। और क्या कह के बैठा था सांस लेने के लिए? आप पढ़ो कुरान, दरख्त के नीचे जब वो सांस लेने के लिए थोड़ी देर के लिए बैठे हैं तो कुएं के सामने लगी पानी के लिए लाइन को देखते हैं और आसमान की तरफ निगाह उठा के देखते हैं, या रब्बी लिमा अंजलता इलैहा मिन खैरिन फकीर, ए मेरे रब जो कुछ तू मेरे लिए उतारे बस मैं तो उसका फकीर हूं। कुछ बात आ रही है समझ में? नहीं यार, इतनी मुखलिसी के बाद जब बंदे ने मांगा हो तो उसके लिए तो बिल्कुल ऐसा हो कि जय कानून के खजाने खुल जाए। मगर 10 साल एक भेड़े चराई, फिर 10 साल 20 साल तक अल्लाह का बंदा भेड़े चराता रहा। आप अंदाजा तो कुछ सोचे मूसा अलैहिस्सलाम, कुछ सोचे इब्राहिम अलैहिस्सलाम, कुछ सोचे अय्यूब अलैहिस्सलाम, पर अपनी मिसाल तो रखे। हम किसी खेत की मूली नहीं, हम उनके पैरों की धूल नहीं, अल्लाह ने उनको इतना आजमाया। हमारे साथ अगर जरा सी कोई तकलीफ परेशानी कुछ आ जाती है, हमारे मुंह से कलमा कुफर लाजमी निकलता है, नाउज़ु बिल्लाह, कोई ना कोई नाशुकरी का कलमा हम अपने मुंह से निकालते हैं। जो इससे बढ़कर नाशुकरी क्या होगी? हमने अल्लाह से तवज्जो ढाके 22 घंटे दौड़ी धागे, वो उस कबर के आगे झुक रहे हैं, उस अलम के आगे झुक रहे हैं, फला कर रहे हैं, इससे ज्यादा क्या हो सकता? कहां गया सबर? रहते ना इसी के ऊपर बात पर नहीं। अच्छी बुरी तकदीर पर मान लाए, बचपन से तुम्हारा अकीदा था, हाँ तो आज क्या हो गया? खत्म, सारे अकीदा खत्म। क्यों? सबर खत्म हुआ पहले। रोजा कैसे रख लेते हैं? तो अल्लाह रमजान में सबर देता। अरे नहीं है भाई, अल्लाह ने सबर आपके अंदर पैदा किया है। रमजान में सबर की बहस नहीं है, बहस यह है कि आपको पता है मेरा रोजा टूट जाएगा, यह जहन बना हुआ आपका। बिल्कुल उसी तरीके से आप समझो आपका ईमान बर्बाद हो जाएगा, आप खुद ही आराम से बचोगे। जिस तरह रमजान में आपको डर होता है हर किस्म की हरामकारी के नतीजे में आखिर क्या होगा, मेरा रोजा। बिल्कुल आम जिंदगी के अंदर अल्लाह की नाराजगी का हम क्या कहकर छोड़ेंगे कि मेरा ईमान खराब होगा। वल्लाहुल मुस्तान वाला माता से फोन, लाडला बेटा क्या खबर आई है? क्या हुआ? सुनो मैं अपनी तवज्जो तलब बात, चोचो बताने वाले बता रहे हैं, आगे हम पढ़ेंगे। मातम की दलील कुरान से, अरे इसी सूरत में पढ़ेंगे। क्या हुआ था भाई? याकूब अलैहि सलाम ने अपने बेटे के लिए गिरिया करते करते अपनी आंखें जाया कर दी, नाबीना हो गए थे। पढ़ने वाला भी उसको दलील के तौर पे सुना रहा है। कौन है हमारे यहां तो? कौन वो मोहम्मद अली मिर्जा को सुनने वाली कौम है हमारे यहां तो? वो कभी खोल के देखेंगे किताब? सवाल ही नहीं पता, वरना किताब खोल के देखेंगे तो पता लगे कि बेटे की मौत की नऊजु बिल्ला खबर पहुंचने के साथ ही जबान से कलमा क्या निकला है? फसबरुन जमील वल्लाहुल मुस्तआन वाला मा तसिफून। समझे हैं बात को या नहीं? रोने पीटने हुए कि वो रोने पीटने कर रहे हो, वो अपना जो खुदा ना खास्ता अपने कपड़े फाड़ रहे हो, कोई मातम कर रहे हो। सूरत यही बताती है हमें कि उन्होंने क्या फसबरुन जमील। पढ़ो आप हयातुल कुलूब मुल्ला बाकर मजलिसी, सैयदना हुसैन रदी अल्लाह ताला अनहो का बकौल मुल्ला बाकर मजलिसी के मैदान करबला के अंदर उनका खुतबा, उसमें अल्फाज है एक दिन पहले के, अगले दिन शहीद हुए, एक दिन पहले के अल्फाज है। लोगों जब मुझे शहीद कर दिया जाए मेरे लिए मातम मत करना, अपने कपड़ों को नहीं फाड़ना, सरों को नहीं मुड़वाना। पता नहीं कौन सी कौम है हम, अहले बैत के मानने वाले, पंचतन के मानने वाले, कहां यह मानना होता है? मानेंगे हम अपनी मर्जी से, उनकी नहीं मानेंगे। मानना हमारा हमारे बाप दादाओं की मर्जी से है, जो हमारे बाप दादा करते रहे उस तरह मानेंगे, जिस तरह अहले बैत बताते रहे उस तरह मानेंगे। कितना फर्क है, और समझे फसबरुन जमील। अल्लाह की कसम आप देखो जरा गौर करें, आयशा सिद्दीका रदी अल्लाह तआला फरमाती हैं
एक एक महीना हमारे घर में गुजर जाया करता था, हम गेहूं की शक्ल नहीं देख पाते थे। किसकी? गेहूं। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने सही बुखारी किताब रकाक में इस हदीस के ऊपर बात कायम किया है, कैफ ऐशत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व असहाबिही, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके सहाबा ने किस तरह जिंदगी गुजारी है। उसके तहत ये हदीसें लेके आए, जिनमें एक हदीस मैंने आपको बताया कि पूरा पूरा महीना गुजर जाता था, हम गेहूं की शक्ल देख पाते थे। यार मैं और आप जरा गुमान करें, हम दो टाइम कम अज कम खा रहे हैं, दो टाइम। हमने ये वक्त नहीं देखा जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके सहाबा ने देखा था, हमने वो तकलीफें नहीं झेली। ये तो माशरत की बातें हैं। फिर उनकी मईशत देखो आप, उनका सोशल बायकॉट हुआ था। बाहर से सब लोगों पर हराम कर दिया गया था, ममनू कर दिया गया था कि इनसे किसी किस्म का कारोबार नहीं करना है। वो बेचारे अपनी चीजें खुद ही बनाते थे, आपस में एक दूसरे को देकर अपना गुजरान करते थे। समझ रहे हैं बात को? यही तो वजह है बदर के जो कैदी थे उनके लिए जो अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला ने मशवरा दिया था कि अल्लाह के रसूल हमारे हरबी हालात, जंगी हालात हमारे सही नहीं है लड़ने के। भाई 313 लड़ने आए थे, 7 तलवारें थी। 313 लड़ने आए तो कम से कम तलवारें 313 तो, एक खालिद ने यरमूक के कस्बे के अंदर 9 तलवारें अपनी तलवार से तोड़ी थी। तो क्या मतलब हुआ इसका? इसका मतलब यह हुआ कि सिपाहियों की तलवारें टूटती हैं। 313 लड़ने आए तो कम से कम तलवारें कितनी होनी चाहिए? 313 तो तलवारें होनी चाहिए। वहां 313 लड़ने, जंग लड़ने मैदान में पहुंच गए और तलवारें साथ हैं। तो अबू बकर सिद्दीक रतियल्लाहु अन्हु ने कितना जबरदस्त मशवरा दिया था हालात के अतबार से कि हमारे हरबी हालात सही नहीं है, हम इनके बदले मुंह मांगे तावान वसूल करके अपने हरबी हालात को मजबूत बनाएंगे, क्योंकि आज निकल फिर हम पे हमला कर देंगे, हमारा दिफा तो मजबूत हो। आप समझो जरा बात, यहां कैफियत यह, हम इस वक्त एटमी ताकत है। हमारा मुल्क भाई मेरे, हम एटमी ताकत है। आप अंदाजा तो करो हम में और उनमें कितना फर्क है, फिर उनके सबर और हमारे सबर में कितना फर्क है। हमसे नहीं हालात गुजारे जा रहे, उन्होंने हालात कैसे गुजारे आप जरा देखें। और ये तो मैं एक हल्का सा तारुफ दे रहा हूं, आप देखें। यानी कि वैसे ही हम अगर मिसाल सूरह बकरा या सूरह अनफाल या सूरह तौबा या सूरह अहज़ाब जैसे सूरत उठा के देखते हैं, हमें अंदाजा होता है उस वक्त के हालात उनकी किस तरीके से गुजर रहे थे। फसबरुन जमील, सबसे बेहतर मुसलमान के लिए क्या है? हर किस्म के हालात में सब्र करना। वो जाअत सय्यारतुन फरसलू वारिदहुम फअदला दलवाहु। वो भी एक भाई ने जो बात कही थी, कत्ल मत करो इसको, तुम अपने हाथ इसके खून से रंगते हो, इसको कुएं में फेंक दो, क्योंकि काफिला गुजरेगा, पानी के नाम पे डोल डालेगा, इसको खींच के अपने साथ ही ले जाएगा। क्योंकि गुलामी का तस्वुर था ना उस दौर में, मैंने पिछले दर्स में बताया, गुलामी का तस्वुर आज भी है, नाम तब्दील हो गया, गुलामी खत्म नहीं हुई है, बताया था ना, याद होगा आप भाइयों। तो उन्हें कुएं में फेंक दिया गया, और जैसे कि हमने पढ़ा था, وَأَوْحَيْنَا إِلَيْهِ لَتُنَبِّئَنَّهُمْ بِأَمْرِهِمْ هَذَا وَهُمْ لَا يَشْعُرُونَ। हमने यूसुफ की तरफ वही भेजी कि अन करीब तू इन्हें इनके इस जुर्म से बाखबर करेगा, इन्हें शऊर तक नहीं होगा। हालात साथ देते थे इस बात का? अंधे कुएं में, अंधा कुआं समझते हैं? अंधा कुआं उस कुएं को कहते हैं जिसमें अगर झांक के देखो तो पानी नहीं होता, होता तो बिल्कुल निचली तरफ होता, ऐसा कि आपको उसका तला नजर आ रहा होता, नहीं नजर आ रहा तो कुछ भी कर लो तला नहीं नजर आ रहा, उसमें फेंक दिया गया यूसुफ। यूसुफ आ सकता, लड़का सा है, बारी नहीं आ सकती। वजह असयारतुन फरसलू वारदहुम फदला दलवाहु। तो एक काफिला वहां पहुंचा, उस एक पानी भरने वाले को अपने उन्होंने भेजा, फदला दलवाहु, उसने अपना डोल डाला, काला या बुशरा हाजा गुलाम। बड़ा प्यारा जुमला ये, अल्लाह की कसम, अल्लाह की कसम, बड़ा प्यारा जुमला, या बुशरा अरबों का मकूला था, वाह खुशखबरी हो, हादा गुलाम, ये लड़का कुएं से बाहर खींच रहे, कुआं पूरा रोशन हो रहा है, लड़का डोल में बैठा कुएं से बाहर आ रहा है, कुआं पूरा रोशन हो रहा है, इतना हसीन लड़का देखा नहीं कभी जिंदगी में, इतना खूबसूरत लड़का। आगे पागे हम पढ़ेंगे इंशाल्लाह। या बुशरा
हाय खुशखबरी, आजा गुलाम, ये लड़का कितना प्यारा। बड़ी बात है जुमले में, क्या है? अल्लाह ने इसको कुरान की आयत बना के उतार दिया, ऐसा क्या था? अल्लाह की कसम, बड़ा फर्क है कौमों के उरूज और जवाल में। ये जुमले कहानियां सुनाते हैं, अल्लाह की कसम, ये एक एक जुमले पूरी पूरी कहानियां सुनाते। कहां तो अरब, कि जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अरब कह रहा हूं, कहां तो कुरैश, कि जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कुलू ला इलाहा इल्लल्लाह तम लेकर अरबा वाला जम, जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा तो आगे बढ़कर वो कहते हैं लब्बैक व सादैक। आपने कहा हम आपके कहने पर हाजिर हैं, हम अपने लिए सादत समझते हैं इसको। कहा उन्होंने पहले नहीं कहा? किसने कहा? वो कि जिनकी तरफ तवज्जो नहीं जा सकती थी, अंसार। सुभान अल्लाह, या बुशरा, सामने से कौन आ रहा है? मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला। भाई मेरे, हिजरत करके कौन आ रहा है? किनके पास? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अंसार के पास। ऐसी बिल्कुल आज, यानी कि यूसुफ कहां जा रहे हैं? भाई मेरे, यूसुफ को कहां एंट्री मिलने वाली है? सुपर पावर मिस्र में। कहां से निकाल के? कुएं की गहराइयों में से। यार अब गौर तो करें तेरा बात, या बुशरा हाजा गुलाम। वो असर रूह बिजातन, उसने लड़कियों को अपने सामान में छुपा लिया। अल्लाह अलीमुम बिमा यामलून, और अल्लाह जानता था जो ये कर रहे थे, अल्लाह जानता था जो ये, मतलब आप समझो ये कुछ भी नहीं हो रहा, ये वो हो रहा जो अल्लाह चाह रहा है। बजाहिर हालात क्या है? अल्लाह की कसम, बजाहिर हालात ये हैं, भेड़ बकरियों की तरह इस खूबसूरत पाकीजा शरीफ व अशरफ घराने के लड़के को मामूली सी कीमत पे भेड़ बकरियों की तरह बेचने ले जाया जा रहा है। बजाहिर कैफियत ये है, आप समझे तो जरा बात, लेकिन अल्लाह ने क्या बताया? वल्लाहु अलीमुम बिमा यअमलून, अल्लाह जानता था जो वो कर रहे थे, ये क्या होने जा रहा है। वशरूहु बिसमनिन बक्सिन दराहिम मादूदा, कितनी प्यारी आयत है ये, अगर हम गौर करें तो अल्लाह कहता वशरूहु बेसमनिम बक्सिन दराहिम मादूदा, चंद टकों के, चंद गिनती के टकों के एवज उन्होंने, भाइयों ने यूसुफ का सौदा कर दिया। वकानू फीह मिन ज़ाहिदीन, और वो वक्त ये था जब वो इन चीजों से बड़े बेरुग़बत थे। भाई पता है क्या मतलब इस जुमले का? मतलब इस जुमले का ये है, सिक्का मिस्र में चलता है, मदायन में नहीं चलता। ये तो तीसरी दुनिया है, ये तो तीसरी दुनिया है, चीजों की लेन देन चीजों के बदले करते हैं, इन्हें तो यही नहीं पता रकम भी कोई चीज होती है। कुछ समझे हो बात या नहीं? कितने प्यारे बात की तरफ अल्लाह ने तवज्जो दिलाई है। आप देखें स्टेटस, ना मईशती एतबार से ना माशरती एतबार से, आप थर्ड वर्ल्ड है, आपकी कोई हैसियत नहीं है। फर्स्ट वर्ल्ड के आगे आपकी कोई हैसियत नहीं है, वो लोग हैं। मतलब आप इससे ना करें, मिस्र में दाखिल नहीं हो सकते थे, पहाड़ों में बूदोबाश इख्तियार करके बैठे हुए हैं, वो एक मुल्क है। और आप समझें वह शरूह बेसमन बक्सिन दरा हिमा मादूदा, मामूली कीमत टकों के, समझे जरा, अल्लाह कहता है खोटे सिक्के बेसमन बक्सिन, खोटे सिक्कों के बस, और वो भी मादूदा गिनती के बेच दिया। यूसुफ की कीमत क्या है? यूसुफ की कीमत क्या है? नहीं समझे? सारी दुनिया को एक तराजू में डाल दें और यूसुफ को एक तराजू में डाल दें तो यूसुफ का पलड़ा भारी रहेगा, उनका तो वो मकाम वो मर्तबा है। लेकिन वही बात कि जैसे इब्तिदा के अंदर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अजमत को कुरैश समझ पाए थे, क्या दो टके की सरदारी कायम रखने के लिए अपनी इज्जतें, टके भर की इज्जतें, हाँ आती वालों के आगे जो लुट गई थी, टके भर की अपनी इज्जतें बचाने के लिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कत्ल के दर पे हो गए, हालांकि हकीकी इज्जत दिलवाने वाले मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। क्या इज्जत है? सुराका पहनेगा किसरा के कंगन, ओ भाई यार, और चलवाएगा बेटा पहलेगा, अकल जा सकती है? ये सेम वो वाली बात है कि हम कहें कि अमरीकी सदर जो सूट पहनता है ना, बाप आपको मैं आज एक बात बताता हूं, अमरीकी सदर जो सूट पहनता है ना, कंपनी एक बनाती है, कंपनी एक बनाती,
दूसरा सूट कंपनी, पूरी कंपनी दूसरा सूट वो बनाएगी जो अमरीकी सदर ही पहनेगा, तीसरा वो ही बनाएगी जो अमरीकी सदर ही पहनेगा, ये उसकी शान। वो कंपनी किसी और के लिए सूट नहीं बना सकती, ये सूट कोई और पहन नहीं सकता, और ये एक दफा पहना हुआ सूट दोबारा पहना नहीं जाएगा, ये भी अपनी जगह है, ये एक दफा पहना हुआ सूट दोबारा। बिल्कुल उसी तरह की अजमत थी उस वक्त में कि किसरा सोने के मोटे मोटे कंगन, ईरान का बादशाह सोने के मोटे मोटे कंगन अपने पूरे दोनों बाजुओं पर पहनता था, और कोई उसको उंगली टच करे, लाखों की आर्मी के पीछे खड़ा को उंगली टच करने की जरूरत कर सकता है नहीं। क्या मामूली चरवाहे के लिए क्या बशारत थी कि इसके कंगन ये पहनेगा, किसी की अकल जा सकती, किसी की अकल नहीं जा सकती उस बात की। बाकी की इज्जत कौन दिलवाने वाले हैं? मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। लेकिन क्या करा, वकानु फीह मिन ज़ाहिदीन, उस वक्त ये बेरुखबत थे, उस वक्त इन्हें अंदाजा नहीं, इन्हें अंदाजा ही नहीं। वकाल अल्लज़ी इश्तराहु मिन मिस्र लिमराते अक्रिमी मस्वाहु असा अन यनफअना औ नत्तखिज़हु वलदा, दरबार के अंदर बाजार के अंदर गुलाम फरोख किए जा रहे हैं, आखिर में बोली लगी यूसुफ की, अब हम आपके सामने पेश करेंगे चांद का टुकड़ा, लेकर आया यूसुफ को खड़ा कर दिया, पैसे लगाओ, बोलियां लग रही हैं, अचानक से रश छटता है, कौन आ गया? वजीर आ गए, मिस्र के वजीर गुजर रहे थे वहां से, तो सोचा देखता हुआ चलो क्या चल रहा है, आगे देखा लड़के की तरफ नजर पड़ी, गुलाम को अपने बुलाया, धरा जाओ उसको जाकर ये रकम, उसको जाकर बोला कि वो बेच दो बच्चे को, वजीर साहब को पसंद आ गया ये बच्चा, वो अपने साथ लेके जाएंगे, कीमत चंद टके, यही कहा है ना अल्लाह ने यूसुफ के लिए वजीर की दीवी रकम भी क्या है, चंद खोटे टके हैं, कोई हैसियत नहीं उसकी, खोटे सिक्के खरीद लिया उसने, उसके यहां को औलाद नहीं थी, उसके यहां कोई औलाद नहीं थी। घर लेकर आया, बीवी को अपने कहा वकाल अल्लज़ी इश्तराहु मिन मिस्र लिमराते, मिस्र में जिसने उसको खरीदा उसने घर आकर अपनी बीवी से कहा अक्रिमी मस्वाहु असा अन यनफअना, इसको इज्जत और इकराम से रखना, ये हमें बहुत फायदा देने वाला है, औनत पसेगा वो वाला था, और अगर अच्छे खानदान का निकला, अच्छा निकला, हमारी तरबियत समझने वाला निकला, हम इसको अपनी बेटा बना लेंगे, समझे वो बात की। क्या पता है उसका रंग कैसा था, मैं पिछले इब्तदाई तारुफी दर्स में सूरह यूसुफ को बताया था, मिस्र पे किन की हुकूमत थी, कब थी उनकी, क्या रंग था उनकी, गहरे सांवली रंग, ये हमारे सूडानी भाई, इनके वो आबाओ अजदाद थे, ये हमारे जो सूडानी भाई है ना आज, इनके आबाओ अजदाद थे वो कब्ती, और उन्होंने मिस्र के हक में दजोर कायम की, और उनमें कौम परस्ती ये चमड़ी ये कूट कूट के भरी हुई थी उनके अंदर, वो अपने सिवा किसी और को पसंद करते थे। क्या हुआ वजीर को, क्या हो गया वजीर भी तो यही है, वजीर भी तो यही है, क्या हो गया वजीर को एकदम, वो यूं क्यों नहीं कह देता इस बच्चे को हम अपना बेटा ही बना लेते हैं, क्योंकि उसको डर है माशरा इसको बतौर बेटा मेरा कबूल करेगा, और अगर मैं कानून के अपने तहजीब के तमद्दुन के खिलाफ जाए गया मेरी वजारत मुझसे छिन सकती है, तो अक्रिमी मस्वाहु ये इसको इज्जत इकराम से रखना, असा अनफान अन तखदा वाला था, अन करीब हमें बहुत फायदा देगा, नहीं तो बहुत फायदा, मुराद नहीं चला भेज देंगे, गुलाम का काम क्या है, बिक जाना, यादों की तरह काम लिया जाना, उम्र पूरी मर जाना, बच गया तो बेच देना, अगर किसी तरह मालिक मर गया औलादों ने आजाद कर दिया तो ठीक है, नहीं तो औलादों की गुलामी करेगा, मालिक के जो औलादे हैं वो उसके मालिक बन जाएंगे। अल्लाह कहता है वो कजाले का मक्कन्ना ले यूसुफ फिल अर्ज, या मिस्र को अर्ज कहा गया है कि हमने इस तरह जमीन में यूसुफ को ठिकाना दिया। तो सुनो जरा सवाल का जवाब हो गया, सवाल क्या किया गया था कि बनी इसराइल मिस्र में कैसे पहुंचे, कैसे आबाद हुए, ये जवाब हो गया ऐसा पूछे, समझ रहे। लेकिन ये आयत दूसरी मर्तबा फिर आएगी सूरत,
बड़ी अजमत वाली जगह है, यानी एक पहले हमने यहां पढ़ा, फिर आगे हम एक और दोहा पढ़ेंगे, दोनों जगह को मैं एक दफा फिर आपको समझाऊंगा। अल्लाह कहता है कदाले का मक्का ना ले यूसुफ फिल अर्ज, इस तरीके से हमने जमीन में यूसुफ को ठिकाना दिया, वरना यूसुफ के लिए ठिकाना कुआं, कुआं यूसुफ की बनी बनाई कब्र बन चुका था, ऐसे ही था। दुनिया में यूसुफ का कोई मददगार सिवाय अल्लाह के कोई यूसुफ की सुनने वाला नहीं था। कैफियत यह है उस अंधेरे कुएं में से निकालकर यूसुफ को वहां पहुंचा दिया गया है जहां यूसुफ के बाप दादा भी जाने की सोच सकते थे, सवाल ही नहीं पता होता। वहां पर यूसुफ पहुंच चुके हैं और समझो वजीर का घर कहां पहुंचे, वजीर का घर, समझते हैं सोने के दरवाजे, सोने के पलंग, सोने की कुर्सियां, आप नहीं समझे। वो मिस्र के यानी मिस्र का वजीर है, वो उसका महल है, चरवाहे का बेटा कहां पहुंचा है, महल में, महल में, और उसकी कोई औलाद है नहीं, वो ऐसे किस तरह रखेगा, बेटों की तरह औलादों की तरह। और चरवाहे का बेटा जब, और वजीर भी कौन है, वजीर खास, वजीर खास के घर में जब चरवाहे का बेटा परवान चढ़ेगा तो आहिस्ता आहिस्ता सीखेगा उमूर दुनियादारी व उमूर हुक्मरानी, सीखेगा या नहीं। बाप को अल्लाह ने सिखाया था भेड़े चलाना, और बेटे को अल्लाह सिखाएगा यानी वो भेड़ों को हाँक के चलता था बाप, और बेटा कौमों को हाँक के चलेगा। एक अकेला, एक अकेला कौमों को हाँक के चलेगा, आप अंदाजा करें। तरबियत शुरू हो रही है, वो कज़ाले का मक्का नाले यूसुफ फिल अर्ज, और इस तरीके से हमने यूसुफ को जमीन में वले नुअल्लिमहु मिन ताबीलिल अहदीस, वो जो शुरू में बात की गई थी कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जो कहा था ना, वो कज़ाले का यश्तबीक रब्बुका व युअल्लिमुका मिन ताबीलिल अहदीस, इसी तरीके से तेरा रब तुझे चुनेगा और तुझे बातों की ताबीरात के इल्म तक पहुंचाएगा। तो अल्लाह ने कहा उसका, हमने उसके लिए एहतमाम कर दिया कि हमने सबसे पहले उसे कहां पहुंचाया, दुनिया की सबसे बड़ी यूनिवर्सिटी में, कहां पहुंचाया वो, वजीर के महल के अंदर पहुंचा है, समझ रहे हैं बात को, वजीर के महल में पढ़ाने के लिए जाएगा वो कौन आएगा, क्योंकि वजीर के महल आप समझो, वजीर के महल में रहने वाला गुलाम भी होगा ना, वो भी पढ़ा लिखा होगा, क्यों उसके मेहमान कौन रहेंगे। एक ऐसा आदमी चाहिए जो बिल्कुल मैनेजमेंट को समझता हो, सारी चीजों को बिल्कुल शहजादों की तरह नजर आए, कि किसी भी तरह हमारे घर की बेइज्जती ना हो, बात आ रही है समझ में। यूसुफ की तरबियत करने वाले भी कौन होंगे, जो शहजादों की तरबियत करते हैं, और यूं यूसुफ यानी जबान, हिकमतें, तरीके, और वो भी कौन से तरीके, सुपर पावर मिस्र पे हाकमियत तक के तरीके सारे कहां से सीखेंगे, चरवाहे के घर से निकालना जरूरी था ना, यहां पहुंचाना जरूरी था, ये अल्लाह का मंसूबा था, और अल्लाह का मंसूबा तो देखें जरा, वलन वल्ले महु मिन ताबील अहदीस, ताकि हम इसे सिखाएं बातों की ताबीरात को, वल्लाहु गालिबुन अला अमरिही, और अल्लाह अपने मामलात में सब पर गालिब है, वलकिन अक्सर अन्नास ला यालमून, लेकिन लोगों की अक्सरियत इसे जानती नहीं। देखो मैं आपको एक बात बताऊं, समझे जरा, कैफियत यह है, एक बात जिसे हम फरामोश कर देते हैं, मैं अल्लाह से किसी चीज का सवाल करता हूं, अल्लाह मुझे देना नहीं चाहता, मुझे कौन दिलवाएगा अल्लाह से, मैं एक चीज का अल्लाह से सवाल करता हूं, अल्लाह मुझे देना नहीं चाहता, कौन मुझे अल्लाह से दिलवाएगा, ये मेरी बात समझ रहे हैं, अल्लाह नहीं चाहता, अल्लाह अपने लिए कहता है वल्लाहु यफअलु मा यशा, अल्लाह जो चाहता है वो करता है, अल्लाह की चाहत और इरादे में किसी को दखल नहीं, किसी को दखल नहीं। अब समझे जरा इस बात को कि वल्लाहु गालिबुन अला अमरही, अल्लाह अपने अहकामात में, अल्लाह अपनी हकमियत, अल्लाह अपने मामले में क्या है, सब पर गलबा रखना, जो अल्लाह कहेगा वो होगा। याकूब नाबीना हो जाएंगे, यूसुफ कुएं में जाएंगे, और अभी यहां बात खत्म नहीं होगी, अभी तो आगे यूसुफ जेल में जाएंगे, पढ़ेंगे हम इंशाल्लाह।
यूसुफ पहुंचेंगे गुलामी के तख्ते पर, यूसुफ वहां से महल में, महल से पहुंचेंगे जेल में, जवानी खत्म कर देंगे हम यूसुफ की, पढ़ेंगे यूसुफ की जवानी तो खत्म होगी सारी, इसी इसी में खत्म हो गया, बाप पीछे नाबीना हो चुका होगा, लेकिन फिर क्या होगा? फिर गोया यक्सर एकदम से कहानी बिल्कुल उलट हो जाएगी, बाप की आंखें भी आ जाएंगी और बेटा कहां होगा? मिस्र के तख्त। क्यों? वल्लाहु गालिबुन अला अम्रिही, अल्लाह अपने मामलात में सब पे गलबा रखने वाला है, कैसे हालात को बदल दे, दोबारा उस जगह पहुंचा दे, हम आप सोच सकते, और कैसे हालात को बदले, वहां से नीचे लाके डाले, हम सोच सकते। वलकिन अक्सर الناس لا يعلمون, अक्सरियत लोगों की لا يعلمون जानती नहीं, अक्सरियत लाइलमों की है, अक्सरियत दलील होती नहीं, इतने सारे लोग जो कर रहे हैं गलत कर रहे हैं, वलकिन अक्सर الناس, अक्सरियत कभी भी दलील नहीं होती, याद रखें इस बात को, अल्लाह ने कुरान में जहां अक्सर हम फासिकून, अक्सर हम ला यालमून, अक्सरियत कभी भी दलील नहीं होती, दलील है अल्लाह की बात, दलील है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वलम्मा बलगा शुद्दहु आतेनाहु हुक्म व इल्मा, और जब वो बालिग हुआ, जब वो किस पर, भाई बुलोग अरबी में कहते हैं पहुंचने को, वलम्मा बलगा अशुद्दहु, जब वो पहुंचा किस पे, अपनी शिद्दत की उम्र पे, आतेनाहु हुक्म व इल्मा, हमने उसको सिखाया किसको, हुक्म व इल्मा, हाकमियत को और इल्म को। इल्म से मुराद क्या है, इल्म से मुराद हाकमियत में तो वो सारी चीज आ गई है ना, मिसल, इल्म से मुराद एक और चीज है, वो है वो बात जिसके जरिए यानी यूसुफ पहुंचेंगे वही तक, बाप के घर में तो तरबियत हुई है, मिस्र के वो अकायद और नजरियात के जिनमें मैंने आपको शुरू दर्श के अंदर बताया था कि वहां इंसान परस्ती का, मजाहिर परस्ती का तसव्वुर था, वो बादशाह के आगे सजदा करते थे, वो बादशाह के आगे सजदा करते थे, वो भैंसे की परस्तिश करते थे, वो सूरज की परस्तिश करते थे, वो सितारे की परस्तिश करते थे। यूसुफ अलैहि सलाम को इन तमाम चीजों का इल्म सिखाया गया कि कौन किसके क्या नजरियाते हैं, कौन किसके क्या मामलाते हैं, पड़ोस में हमारे मुल्क वाले उनके क्या नजरियाते हैं, उनका हक में तो सल्तनत का तरीका क्या है, इसका क्या, सारी चीजें यूसुफ अलैहि सलाम को पता है। लेकिन समझे, याकूब अलैहि सलाम के घर में पले हैं तो सादतमंदी मुतकब्बिर होने पर, यानी सादतमंदी तकब्बुर से और सादत शकावत से बदलती नहीं, आज भी यूसुफ के माथे पे बल नजर आते, लेकिन आज अगर इस तख्त पे यूसुफ को बिठा दो, कल मिस्र के क्या पूरी दुनिया के हालात बदल जाएंगे, यूसुफ उस जगह पहुंच चुका है, लेकिन अभी एक इम्तिहान और आजमाइश बाकी है, अभी एक ट्रेनिंग बाकी है, और वो ट्रेनिंग क्या है, जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गारे हरा में मिली थी, अभी वो बाकी है, वो ट्रेनिंग इनकी होगी। वो कज़ाल का नज़्ल मोहसिनीन, अल्लाह ने फरमाया हम इसी तरह भलाइयां नेकियां करने वालों को बदला देते हैं। मेरे भाई एक जुमले में आप इस बात को समझो, अच्छाई अपना बदल लाती है, अच्छाई अपना बदल, आप मेरी बात तवज्जो सुने, आज कैफियत क्या है, हम किसी भाई को बुराई के मुकाबले में अच्छाई की तरफ तवज्जो दिलाते ना, कि लोग तुमसे बुरा कर रहे हैं तुम अच्छा करो, तो जवाब में कहते हैं भाई छोड़ो यार, फायदा क्या मेरे का कहले के अच्छा करने से क्या होगा, सुनो जरा बात, या मैं अच्छाई करूं मुझे बदले में मिलती ही बुराई है, या ये अच्छाई का जमाना ही नहीं है, सुनो मेरी बात, अल्लाह कह रहा है कदाल का नज़ल मोहसिनीन, अच्छाइयां करने वालों को बदला हम देते हैं, ये असल में मसला है। आप में जब तक बदले का सवाल लोगों से करेंगे, इसी तरह जलील और रुसवा होते रहेंगे, जब हम अपने किए का सवाल अल्लाह से करेंगे कभी भी रुसवा होंगे, क्योंकि आप समझो कि वो जो नूह अलैहि सलाम ने 950 साल तबलीग की, कितना अरसा, यानी नेकियों का हुक्म और बुराइयों से रोकने का काम, सूरह कहफ बताती है नूह अलैहि सलाम ने 950 साल अपनी कौम को समझाया, मैं 2000 साल की उम्र में तो इंतकाल हुआ था ना उनका, मैंने बताया था सूरह कहफ, 950 साल की तबलीग के नतीजे में सबसे आखिर आखिर में जब वो कश्ती तैयार हो गई है, और हर सुबह उसकी तैयारी की, अगले दिन जगह ये तैयार इतनी हो गई, अब इतनी हो गई, अब इतनी हो गई, हर दिन सुबह जब तैयारी के लिए उस जगह पर जाके पहुंचते हैं तो क्या देखते हैं कि सारी बस्ती का कचरा उसमें डेली, बेचारे अकेले उसको पहले निकाल रहे हैं, आधा दिन उसके अंदर गुजर गया, उसके बाद बकिया की चीजें वही अल्लाह की तरफ से पाते हैं, सीखते जाते हैं और कश्ती बनाते जाते हैं,
मैंने बताया था सर, बहुत ज्यादा हो गई, बहुत ज्यादा, बहुत ज्यादा धक्के पड़ रहे हैं, लोग उल्टे सीधे ताने मार रहे हैं। एक जुमला जबान से नहीं, ए लोगों मुझे सिर्फ इतना तो बताओ, 950 साल तक मैं तुम्हें समझाता रहा, आज तक मैंने तुमसे किसी बदले का सवाल किया है? मेरा अजर तो मैं अपने रब से मांगता हूं। क्या समझ में आया? जब तक हम अच्छाइयों का सिला अल्लाह से नहीं मांगेंगे, यकीन करें उस वक्त तक हमें अच्छाई का मुंह देखना नसीब होगा ही नहीं। और सुनो ना जरा बात को, चलो अच्छाई तुम्हें मिल भी गई, बरकत तो अल्लाह की तरफ से मिलेगी ना, बरकत कहां से लाओगे? एक अच्छा काम हुआ, दो दिन रहा, तीसरे दिन खत्म। क्यों? तुमने लोगों से अच्छाई का सवाल किया, लोगों की तरफ से तुम्हें अच्छाई मिल गई, वो अच्छाई जो साथ बरकत लाती है कि हमेशा हमेशा वो सिलसिला तुम्हारे साथ चलता रहे, ये तो अल्लाह की तरफ से होगा ना, बरकत तो अल्लाह की तरफ से मिलती है। आधी रोटी खाकर इंसान फायदा उठाता है, गोश्त का, मछली का, दूध का, कलेजी का, बकरे के गोश्त का, आधी रोटी खाके, और ठूसने को पूरी दुनिया ठूस के भी 50 बीमारी अपने अंदर पैदा कर लेता है। डॉक्टर एंड के अंदर कहता है ब्लड प्रेशर की गोली खाओ, नमक कम कर दो, दिल की गोली खाओ, तेल कम कर दो, शुगर की गोली खाओ, मीठा बंद कर दो। लो जी, क्या खाने से उसको ताकत मिली? नहीं, खाने से तो उल्टा बीमार हो रहे हैं, और वो आधी रोटी खा के दुनिया भर के काम कर रहा है। क्या मतलब? तो उस आधी रोटी में अल्लाह वो गजाइयत दे रहा है कि जो बरकत का कीदा है, सारी चीजें जो उसके जिस्म को मतलूब है आधी रोटी से उसके अंदर पैदा हो रही है। हमारा आला सब कुछ ठूस रहा है, उसके बाद भी उसको कोई फायदा हो रहा? क्यों? वो एक बात समझने की है, वह कदार का नजिल मोहसिनी, अपनी अच्छाइयों का बदले का सवाल किससे करना है? लोगों की तरफ नहीं देखो, अच्छाइयां किए जाओ, अच्छाइयां किए जाओ, नेकियां किए जाओ, मत देखो कि कौन तुम्हें क्या सिला दे रहा है, कोई फायदा नहीं है उसको देखने का, अल्लाह को देखे, और अल्लाह आपको दिखाएगा बदला। कैसे? यूसुफ को क्या जन्नत में दिखाया? यूसुफ, यूसुफ के पूरे घराने को अल्लाह ने दुनिया में दिखाया, दिखाया नहीं दिखाया उनकी नेकियों का सिला। बाप ने जो काफ सबरुन जमील जो करके दिखाया, जो सबर बाप ने उसका सिला, आंखें भी मिली तो, बेटा भी मिला तो, बेटा वो नहीं मिला जो चरवाहे का बेटा था, अब जो बेटा मिला वो कौन सा मिला? बाप को अपने साथ मिस्र के तख्त पे बिठाएगा, अंदाजा तो करे। 10 बेटे जिस जगह नहीं गए वहां 11वां बेटा गया, वो बेटा जो बचपन में ही बिछड़ गया था, अंदाजा करे। बड़ी बात। अल्लाह कहता है وراودته هو في بيتها عن نفسه وغلقت الابواب وقالت هيت لك। भाई मेरे सुने, बड़ी संजीदगी के साथ सुने, शायद बड़ी संजीदगी के साथ। सबसे पहले एक बात समझे, हो सकता है हम आयत पढ़ भी ना पाए, वक्त ज्यादा हो गया ना, थोड़ा यह है भी थोड़ा तफसीली बात, तो मैं जब 10-15 मिनट की बस बात करके और खत्म करूंगा। एक बात समझे, हमने दर्श की इब्तिदा में एक बात समझी कि जो शहवात हैं, शहवात जितनी भी हैं, सारी की सारी अल्लाह की मर्जी के साथ है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हर नेकी सदका है, हर नेकी सदका है। यहां तक कहे तो अपनी बीवी के पास जाता है, अल्लाह तुझे अजर देता है। सुन रहे हैं? यहां तक के तो अपनी बीवी के पास जाता है, अल्लाह तुझे वो साहबी कहने का, अल्लाह के रसूल मैं तो अपनी बीवी के पास अपनी शहवत पूरी करने के लिए जाता हूँ, जरूरत पूरी करने के लिए जाता हूँ। यानी पास जाने का मतलब समझ रहे हैं ना, पास जाने का मतलब नहीं आदमी घर में अपने जाता है, वो नहीं हो रही है। मैं तो अपनी हाजत पूरी करने कर। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अगर तू जिना करके अपनी हाजत पूरी करता तुझे गुनाह मिलता, अल्लाह के रसूल मिलता। क्या तूने अल्लाह को राजी करते हुए निकाह करके अपनी हाजत को पूरी करा, अल्लाह तुझे अजर भी देगा। जब आपने अल्लाह की रजा के लिए जो आपके लिए आसान था जिना करना, मौजूदा माशरे की बात कर रहा हूं, आपके लिए जो आसान था जिना करना, आपने अल्लाह की मर्जी को देखते हुए कि इसमें अल्लाह की मर्जी नहीं है, आपने छोड़ दिया। आपने जबकि सुनो जरा बात, जबकि आपका निकाह नहीं हो रहा, जबकि आपका निकाह नहीं हो रहा, लेकिन आप क्या कह रहे हैं? फसबरुन जमील। आप क्या कह रहे हैं? सबर मेरे लिए सबसे बेहतर है।
जैसे हम थोड़ी देर पहले भूख प्यास की मिसाल समझ रहे थे ना, बिल्कुल इसी तरह यह है शहवात की मिसाल आपके लिए। शहवात अब तो आप समझे ना, एंड्रॉइड मोबाइल हाथों में पहुंचने के बाद तो समझ लीजिए कि शहवात गोया आपकी जेब में पहुंच गई है। शहवात कहां पहुंच गई? पहले हम अपने बच्चों को गली के आवारा लड़के लड़कों के साथ बैठने उठने नहीं देते थे, हम अपने बच्चों को कोशिश करते थे, खेलकूद अपनी नजरों के सामने करवाते थे, किस डर से कि हमारे बच्चे गलत सोसाइटी का शिकार ना हो जाए। अब कैफियत यह है कि जब हमने बच्चों के हाथ में एंड्रॉइड मोबाइल दिया और उसमें नेट की सहूलत भी दे दी, दे या ना दे एंड्रॉइड मोबाइल दे दिया हमने, तो हम जिस गलत सोसाइटी से डरते थे वो सोसाइटी आपके बच्चे के स्कूल के बैग में, पर्स में, वॉलेट में, पैंट की जेब में, कमीज की जेब में पहुंच चुकी है। वो गलत सोसाइटी रखो कितनी नजर रखो, नजर रखो। ये जो कहानी वहां पर शुरू हुई थी जहां हाजी साहब ने घर में टीवी लगवा लिया था, ये कहकर मैं तो पीस टीवी देखता हूं, कहानी शुरू वहां से हुई थी। सुने जरा बात को ना, गौरतलब रुकता है कि जब ये इस तरह का माहौल बनना शुरू होगा ना, इस तरह का माहौल, अब आएगा वो वक्त जब कोई मेरे जैसा किसी ऐसे आदमी के सामने जाकर बैठे कि जो सबर की तरफ, इस्तकामत की तरफ, दीन की तरफ, अल्लाह की रजा की तरफ दावत दे रहा हो, अब ये खड़ा होकर यहां पर ये ऐसे सोच रहा होगा कैसे करूं, करूं कैसे, तो समझे हम जरा बात को, सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन ने कैसे किया था। आपको पता है हम आपका तो रोना यह है, हम आपका रोना तो यह है कि हम एक निकाह करते हैं, एक उनका तो मसला यह था, उनके नॉर्मली निकाह पांच पांच दस दस होते थे, ये इस्लाम से पहले की बात बता रहा हूं आपको, इस्लाम में तो चार निकाह का हुक्म आया ना, उनके यानी आम वैसे ही चार चार पांच पांच दस दस बारह बारह निकाह, हत्ता के सुन तिर्मिजी में रिवायत है, साहबी उनका नाम अभी मेरे जहन के अंदर नहीं है, इमाम तिर्मिजी किताब निकाह में रिवायत लेके आए कि वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए जबकि चार बीवियों का हुक्म उतर चुका था, उनकी दस बीवियां थी ऑलरेडी, थी उनके पास दस बीवियां, उन्होंने आके नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज किया, अल्लाह के रसूल अल्लाह ने हुक्म उतारा, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तुझे चार के लिए अख्तियार है, बकिया को छोड़ना पड़ेगा, उसने अपनी छह की छह बीवियों को तलाक दे दी, छोड़ दी, चार बीवियां रखी। मेरी बात आप समझ रहे हैं मैं क्या कह रहा हूं, नॉर्मली उनके लिए बात थी, दो तीन चार पांच छह आठ निकाह करना नॉर्मली बात थी, फिर उनके पास खादिमाएं होती थी और उनके सकाफत के अंदर था, वो अपनी खादिमाओं के पास भी जाया करते थे जैसे आदमी अपनी बीवी के पास जाता है, और उनकी कोई गिनती नहीं होती थी, किसी आदमी के पास जितना ताकतवर आदमी सौ सौ खादिमाएं भी हैं, पचास सौ भी खादिमाएं, कोई ये कहने वाला नहीं है उसको कि ये भी इतनी सारी औरतें तू अपने साथ क्यों रखता है, यह तू ये क्या है, क्या चक्कर, नहीं वो तो उनके माशरे का हिस्सा, आप में इसको कहते हैं अय्याशी, उनके यहां ये क्या था माशरत, ये तो हमारी माशरत ही, हमारी तहजीब और तमद्दुन का हिस्सा है, कुछ बात आ रही है समझ में नहीं। अब आप देखें कि जिस तरह मेरे और आपकी तहजीब में मेहंदी माइयों हैं, अब खानदान वालों को क्या मुंह दिखाएंगे, उनके यहां मैं ये औरतें कैसे छोड़ सकता हूं भाई, मैं अपने कबीला लोगों को क्या मुंह दिखाऊंगा, क्या मर्दान की खत्म हो गई है क्या, क्यों छोड़ दिया इन औरतों को, दे दो जवाब, कुछ बात आ रही है समझ में है नहीं भाई मेरे। आप देखें उनके लिए शहवात हमसे ज्यादा सख्त थी या नहीं, जिनके यहां दो चार आठ दस निकाह नॉर्मल है, जिनके यहां सौ दो सौ खात्मा, बाजार में औरतें बिकती हैं, गुलामों का बाजार लगता है, अभी बड़ा नाम है, गुलामों का बाजार लगता है, वहां औरतें भी बिकती हैं और वो आपके तसल्लुत में होती है, उनके साथ जैसा चाहे सुलूक करो, भागेंगी तो हुकूमत वक्ती मार देगी, कानून क्या है कि अगर भागी तो हुकूमत वक्ती मार देगी, कानून का हिस्सा। और आपको मजे की बात बताऊं, आज से 100 साल पहले यूरोप का यही कानून था, कभी बताऊं आपको तफसील, आज तो हम उसे मुहज्जब दुनिया कहते हैं। बहरहाल इस नुक्ते को समझें कि जब शहवात उनके लिए इतनी ज्यादा आसान है, और अगर आप बादशाह के महल में हो, आप कहां हो, सोने की सुराइयों में, बड़े बड़े डोलों में सोने के शराब रखी होती है, और वो शराब अनमोल शराब, महंगी तरीन शराब, उनके यहां वो तवायफ
फाहिशाएं औरतें, आप गुमान नहीं कर सकते वो किस दर्जे की औरतें उन क्या होती थी। महलात के जनान खानों में, महलात के जनान खानों में पूरे पूरे हरम बने हुए थे, हजार हजार दो दो हजार औरतें। आप मेरी बात समझ रहे, आप इसे क्या कहोगे? मैंने क्या कहा अभी? आप में से कहेंगे अय्याशी फहाशी, वो इसे क्या कहते थे? क्या बात कर दी, कौन सी अय्याशी कौन सी फहाशी, हमारे महल का दस्तूर है ये, यही तो हमारी ताकत की अलामत है, ये हमारे तसल्लुत की अलामत है, जहां जहां फतवात करते हैं वहां की औरतें, जो जो औरतें पकड़ कब जानवरों से बदतर सुलूक। सुनो, यूसुफ वहां पहुंच चुके हैं, मेरे आपके माशरे में नहीं, यूसुफ कहां पहुंच चुके हैं? उस जगह पहुंच चुके हैं। और अगर वहां कोई आदमी जिना ना करता हो तो क्या अचंभे की बात होगी, सोचो जरा। यहां मैं और आप तो यूं कहते हैं नहीं, और बहुत नेक अच्छी बात, मौलवी साहब है ये, नजर नीचे रखते, मैं आप तो यूं ताने मार के था। नहीं, वो यूं ताने मार के बाद कौन सा मौलवी था, उनके तो कोई कोई चक्कर ही नहीं था, कौन सा इस्लाम क्या कौन सी चीज कोई था उनके चक्कर, ये तो उनके तहजीब और तमद्दुन के साथ। क्या मतलब है, जिस तरह के मूसा अलैहि सलाम जब छुप के नहाते थे, सारे बनी इसराइल क्यों परेशान रहते थे कि छुप के क्यों नहाते हैं, क्योंकि सब बनी इसराइल आज तक एक साथ नहाते, मर्दों के बीच औरतों के बीच आज तक है ना, नहीं है यूरोप साइड पे अमेरिका साइड पे, मर्द सब इकट्ठे औरतें सब इकट्ठे एक साथ नहाते नहीं नहाते, तो वो बड़े हैरान होते थे। पढ़ा था हमने सूरह यासीन में कि ये क्यों, ये जो है मतलब सबसे अलग नहाते हैं, छुपके क्यों नहाते। बिल्कुल उसी तरीके से अगर मिस्र में यूसुफ अलैहिस्सलाम औरत की तरफ आंख उठाकर भी नहीं देखते हैं तो क्या मतलब है, क्यों करता है ऐसा समझ में आ रही है उनके लिए। ये बिल्कुल ऐसे है अब जैसे कि आप समझो एक करप्ट तरीन दफ्तर में आपको मुलाजमत मिल गई, या तो आप मुलाजमत को छोड़ दो या आप करप्शन को कबूल करो, यही हमारे यहां निजाम है या नहीं? या तो आप मुलाजमत को छोड़ो या आप करप्शन को इख्तियार करो, यही तरीका है आपके बचे रहने का। यूसुफ उस जगह पहुंच चुके हैं, या तो जिना को इख्तियार करो वरना। वो जैसे जैसे बालिग हुए ना, वलम्मा बलगा अशुद्दहुम, उनकी खूबसूरती और बढ़ती चली गई। हदीस के अंदर अल्फाज हैं, आधी दुनिया का हुसन अल्लाह रब्बुल इज्जत ने यूसुफ अलैहिस्सलाम को अता किया, आधी दुनिया में हसीन तरीन चीजें जो है ना, आधी दुनिया में जो भी हसीन तरीन चीजें उन सबका हुसन अल्लाह ने यूसुफ अलैहिस्सलाम को अता किया। अब जब यूसुफ अलैहिस्सलाम बुलुगत की उम्र को पहुंचे, वही औरत अजीज मिस्र की जो बीवी थी, वही वरावत हुल्लती फी बैतहा अन नफ्सही, और उस औरत ने उसे फिसलाने की कोशिश की जिसके वो घर में थे, अन नफ्सही उसके नफ्स है, यानी औरत अपने नफ्स है। वो औरत के बहकाने के जो तरीके हमारे यहां, तो सुनो तुम्हारे यहां क्या पका, हमारे आलू पके जो हमारे अमी ने रात को फिर रहे होते, औरत की तुम तो हजार करी, तो वो तो मैं उसमें तफसील में नहीं जा रहा हूं। ठीक है, फरमाया वरावत हुल लतीफी बेतहा नफ्स व गल्लकत अल अबवाब, उसने अपने नफ्स से उसको फिसलाने की कोशिश की और दरवाजे सारे बंद कर दिए। वकालत हैत लक, मैं पहली मरतबा जब ये सूरत यहां लाइब्रेरी में पढ़ रहा था, 2007-08 की बात बता रहा हूं आपको, जब हम ये पढ़ रहे थे तो तफासीर की किताबों, जाहिर है तो मुझे तो कुछ भी खैर नहीं आता, जो भी पढ़ते हैं वो उलमा की तफासीर देख के पढ़ते हैं, तो मैं इस लफ्ज के बारे में पढ़ रहा था हैतुन। ये लफ्ज जो है ये अरबी का लफ्ज नहीं है, ये अबरानी जबान का लफ्ज है। ये कौन सी जबान का लफ्ज है? ये अबरानी जबान का लफ्ज है, अरबी का लफ्ज नहीं है। इसके बड़े फहश मायने, इस लफ्ज के मायने बड़े ही फहश, बड़े ही बेहया मायने इस लफ्ज के, अरबी में लफ्ज नहीं है। मैं बड़ा हैरान हूं, अरबी जामे जबान लफ्ज, उसकी वजह है अरबी फहश जबान नहीं है। उस दिन ये बात पता लगी मुझे, अरबी असलन फहश जबान नहीं,
یعنی عربی کے اندر فحش ترین الفاظ بھی آپ دیکھیں گے تو دنیا کے فحش ترین الفاظوں کے آگے ان کی کوئی حیثیت نہیں. عربی اصلا فحش زبان نہیں. نمبر ایک. نمبر دو, اس جگہ جو وہ لفظ کہہ رہی ہے اس کے لیے ترجمے میں بھی عربی میں کوئی لفظ نہیں آ سکتا تھا. یہی وجہ ہے کہ جو اس نے بولا بولا تو مصری زبان میں نا, لیکن اللہ نے اس کے لیے عربی پورا جملہ اس کا عربی میں بتایا, اس جگہ وہ لفظ وہ عبرانی میں بیان کیا ہے ترجمہ, کیونکہ عربی میں اس کے لیے ترجمے کے لیے بھی کوئی لفظ موجود. میں بڑا حیران ہوا کہ یار یہ کیا ہے, یہ کیوں ہے ایسا. بہت غور کرنے کے بعد ایک بات سمجھ آئی. آپ بھائیوں سے بھی شیئر کریں, یہ میری رائے ہے, غلط بھی ہو سکتی. آپ دیکھیں کہ اللہ کو بے حیائی اتنی ناپسند ہے, اتنی کہ آپ یہ دیکھیں جو اس عورت نے بولا اللہ نے اس کو اپنے کلام میں بھی ذکر نہیں کیا, اسی کا لفظ بیان کیا ہے. اللہ کو بے حیائی اتنی ناپسند ہے. صحیح بخاری کتاب التوحید کے اندر حدیث ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سب سے زیادہ غیرت والا اللہ ہے, سب سے زیادہ غیرت والا اللہ ہے کہ اس نے زنا کو حرام قرار دیا, کہ اس نے زنا کو حرام قرار دیا. آپ اندازہ کرو یار, میں اتنا حیران ہوتا ہوں, میں کبھی اس کو پڑھتا ہوں کہ دیکھیں اللہ رب العزت نے یہاں پر وہی, اب کیا ہوگا, اب زیادہ میں زیادہ آپ جب اس کا ترجمہ کریں گے تو آپ اس کے لیے قریب ترین کے ایسے لفظ ڈھونڈیں گے جس میں سینس کو, مراد کو, جملے کی مراد کو آپ سامنے والے کو سمجھا سکتے ہوں. آپ حقیقی معنی ڈھونڈ کے نہیں لا سکتے, ڈھونڈتے رہو لوگوں کو. علماء جو مفسرین ہیں انہوں نے تو اپنی کتابوں میں اس کے لیے بحثیں کی ہیں, اشعار تک ذکر کیے ہیں, قدیم اشعار کے اس کے لفظ کے یہ معنی بنتے ہیں, اور انتہائی فحش معنی, عربی زبان سے اس کا تعلق نہیں. وکالت ہے تلک کال ماز اللہ انہ رب آسن مسوایا. دیکھو آپ سمجھو ذرا اس بات, اس عورت کو منع کرنے کا مطلب کیا ہے. تین باتیں ہیں. نمبر ایک, وہ عورت ان کی محسنہ ہے, وہ عورت ان کی محسنہ ہے, یا اس نے ان پر جب احسان کیا جب ان پہ کوئی احسان کرنے والا. بھائی دیکھو نا, ابھی تو پڑھا میں نے کہ شوہر نے آ کر بولا کہ اس کو بہت اچھی طریقے سے رکھ کے ہمیں بڑا فائدہ دے گا, نہیں تو ہم اس کو اپنی اولاد میں نہیں. اس عورت نے وہ تو اسی طرح شہزادوں کی طرح تربیت کروائی, وہ اس طریقے سے وہ عورت ان کی محسنہ ہے, یہ بھی اپنی جگہ ایک بات ہے. نمبر ایک. نمبر دو, وہ عزیز مصر کی بیوی ہے, مصر کے وزیر کی بیوی ہے, وہ اس کو کوئی منع کر سکتا ہے کسی بات کے لیے؟ کہاں پھکوائی ہو, یہاں کوئی پہنچ بھی نہیں سکتا, یہ ایسی جگہ غائب کروائی ہو, یہ اپنی جگہ دوسری. تیسری بات, کیا کہہ رہی ہے یہ کیا کہہ رہی ہے, یہ کچھ غلط کہہ رہی ہے؟ آپ سمجھے نہیں رہے, یہ کیا کہہ رہی ہے, اس نے کیا کہا ہے؟ اس نے جو اپنی یعنی وہ معاملات کے لیے جو بلایا ہے تو اس میں کچھ غلط ہے. اب کوئی کہتا ہاں, کس روح سے, کس روح سے غلط ہے, یہ وہ اسلام تو نہیں ہے نا. یوسف کہاں ہے اس وقت, اور یوسف خود کون ہے؟ ایک مصری شہری جس میں سارے ان قوانین و اصولیات و تہذیب و تمدن کا اطلاق ہوتا ہے جو مصر میں. کون سا اسلام, کون سا طریقہ جو مصر میں چلتا ہے وہی آپ نے کرنا ہے. کیا بولا ایسا اس نے, بظاہر آپ سمجھے میں کیا کہہ رہا ہوں, لیکن میں آپ جس معاشرے میں رہتے ہیں اس معاشرے میں ہزار خرابیوں کے باوجود آج بھی نکاح کے علاوہ ہر چیز کو ہمارے یہاں کیا سمجھا جاتا ہے؟ نکاح سے مماثلت رکھنے والی ہر چیز کو آج بھی ہمارے ہاں, چاہے آپ کتنے ہی لبرل کیوں نہ ہو جائیں, آج کل میرا بیٹا بیٹی لبرلزم کا بلہ چوس رہے ہیں. بات آ رہی ہے سمجھ میں؟ نہیں. آپ کتنے ہی بٹیر بن جائیں, آواز تو تیتر والی ہی نکلتی ہے بھائی. شیروں کے غول میں کتا بھوکے تو صاف نظر آئے گا کہ کون ہے. تو آپ سمجھو ذرا اس بات کو, آپ آج بھی یہ بات کہہ رہے ہیں کہ یہ سب ہے کیا؟ آسان مثال دے بھائی, اگر مثال کے طور پہ میرا جسم میری مرضی والی عورتیں جو پلے کارڈ اٹھایا گھڑی میں, کوئی آدمی اگر وہاں اس کی عزت لوٹ لے تو اس نے کیا کرا؟ نہیں, اس نے کہا میرا جسم میری مرضی, برابر.
आप समझे नहीं अभी बात, जिसने प्ले कार्ड उठाया था औरत ने, मेरा जिसम मेरी मर्जी, इस आदमी ने उसकी इज्जत लूट ली और जब पकड़ा इसको लोगों ने, जो कि पकड़ना नहीं चाहिए लेकिन पकड़ा, तो ये क्या बना रहा है, रुको मैं अपना लो तो निकालू, मेरा जिसम मेरी मर्जी। आप समझे उसको, इसको आप अगर आप पकड़ते हैं सजा देते हैं, औरतों के हुकूक पे हमला और फरा क्या नहीं, असल बात पर आओ, क्या औरतों के हुकूक, वो वही है कि ये फहाशी है, बद किरदारी है, बदउनवानी है। आप इन्हें ये नाम दोगे, दोगे ना, ये तो आपने अपने तहजीब से सीखे हैं और आपकी तहजीब ने इस्लाम से सीखे हैं। ये आपकी हिंदुस्तानी तहजीब में भी बहुत सारे भाई नाराज आएंगे, वरना आपकी हिंदुस्तानी तहजीब की तो टकेगी कोई हैसियत ही नहीं थी दुनिया में इसकी। वो देखो ना, राजा दाहिर ने अपनी बहन से निकाह किया, बता ये आपका हिंदुस्तान का, ये माँ बहन बेटी की इज्जत हुरमत सिखाई किसने है, ये इस्लाम ने सिखाई है। जिनके बादशाहों के किरदार ऐसे हो उसके अवाम कैसी होती होगी, आप जरा सोचो थोड़ी देर के लिए। लेकिन ये तहजीब और तमद्दुन हमें किसने सिखाया, माँ की अहमियत, बहन का तकद्दुस, बीवी की हुरमत, बेटी की इज्जत, ये हमें किसने सिखाया, भाई यूसुफ, उसे कौन सिखाएगा, वहां कोई इस्लाम है, यूसुफ के साथ में कोई मुसलमान है, सवाल ही नहीं पैदा होता। वो जो वो ये कह रही है, नहीं तो लग तो क्या उसने गलत कहा, अल्लाह की कसम आप देखो जरा, हम जो पिछले दर्स में पढ़ रहे थे, अंबिया इकराम अलैहिस्सलाम कभी भी अल्लाह की प्रोटेक्शन से बाहर नहीं होते, अल्लाह नबुवत से पहले भी नबुवत के बाद भी अल्लाह उनकी हिफाजत करता है, अल्लाह असल में उनकी परवरिश करता है, अल्लाह असल में उन्हें तरबियत देता है। आप अंदाजा करें जरा, अगर कोई कहने वाला कहे कि उस यूसुफ ने जो इसके जवाब में कहा ये वो अपने बाप याकूब से सीख कर आया था, काम कहेंगे हैं, इतने छोटे बच्चे को कहां से पता लगेगा, वो तो जो शाहबाद को ही नहीं समझाता तो इस बात को कहां से समझेगा। नहीं भाई, ऐसा नहीं, नामुमकिन है। जितने छोटे यूसुफ थे कि भाइयों ने कहा हमारे साथ खेलने कूदने बेचो भेजो इसको, इस उम्र में उस वक्त के बच्चे कहां इन बातों को समझने वाले। और आप समझे मेरे बात को, जब वो औरत कह रही है तलक मेरी तरफ आ, काला माज अल्लाह इन्नहु रब्बी आसन मसवाया, काला माज अल्लाह अल्लाह की पना, भाई किसकी पना, अब मिस्र में अल्लाह का नाम आ गया भाई, अब भाई मिस्र में अल्लाह का नाम आ गया आखिरकार, काला माज अल्लाह अल्लाह की पना, इन्नहु रब्बी आसन मसवाया, वो मेरा रब कौन, नहीं अजीज मिस्र, इन्नहु रब्बी तेरा शोहर मेरा रब है, तेरा शोहर मेरा, क्योंकि रब के लफ्जी मायने क्या है, ये तो हमारी शरीयत का मसला है ना। सही मुस्लिम के अंदर हदीस है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तुम में से कोई शख्स भी गुलाम अपने आका को रब्बी यानी मेरा रब ना कहे, और तुम में से कोई भी मालिक अपने गुलाम को अब्दी मेरा बंदा ना कहे। तुम सब अल्लाह के बंदे हो और तुम सबका रब अल्लाह है। इसी तरह अगली हदीस यह है, तुम में से कोई शख्स भी किसी को मौला ना कहे, क्योंकि मौला तुम सबका मौला अल्लाह रब्बुल इज्जत। इस पर भी पढ़ेंगे तफसील से, अल्लाह तौफीक देगा इंशाल्लाह। सुने, उन्होंने कहा इन्नहु रब्बी बेशक वो मेरा भाई, खिलाने पिलाने तरबियत करने वाला कौन था, असल में तो अजीज मिस्र था ना। इन्नहु रब्बी अहसन मसवाया, मेरा रब उसने मुझे इतने अच्छे तरीके से रखा। इन्नहु ला युफ्लिहु ज़ालिमून, और बेशक के अल्लाह जालिमों को फला देता कामयाब नहीं होने देता। जिना करना जुल्म है, जिना करना क्या है, जुल्म है। वकालत हम्मत बे व हम्मा बेहा, उस औरत ने उसे बुरी तरीके से फिसलाने की कोशिश की, उसका इरादा किया। वह हम्मा बेहा लौला अन रा बुरहान रब्बे, वो भी उसकी तरफ मायल हो जाता अगर वो अपने रब की निशानियों को पहले से ही ना देख लेता। क्या देखी यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने रब की निशानी, तफासीर की किताबों में तो बहुत सारी बातें हैं, कहता है नजर उसके सिर्फ एक कुएं वाला वाकया। तुझे घबराना नहीं है, तेरे रब तेरे साथ है, वो तुझे सिखाएगा तमाम बातों की ताबीरात को, तू अपने भाइयों को जताएगा उन चीजों को जिनका इसका शऊर भी नहीं होगा।
वो अपने रब की निशानियां बचपन से, जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं देखते थे निशानियां, बचपन से निशानियां देखते थे ना। जैसे वो बुहैरा राहिब वाले वाक्य के अंदर आप देखो कि वो अपनी खिड़की में से देख रहा है मंजर कि लड़का दरख्त के नीचे बैठा है और दरख्त की शाखें उसके ऊपर ऐसे झुक गई। लड़का अपने चाचा की तरफ देख रहा है, पीछे एक निशान चमक रहा है, वालिम है वो, वालिम है, तोड़ता हुआ भारा आया, बैठ गया लड़के के आगे, गौर से देखता रहा, अंदाजा हो गया लड़का बड़ा होके रसूल होगा, ये लड़का बड़ा होके रसूल होगा। पूछा तुम किसके साथ हो, कही मेरे काफिले वाले। तो तुम्हारा वली कौन है, कही मेरे चाचा है। भागते भागते इधर आओ, हाँ तुम्हें बताए तुम किस इलाके हो, ये यहूद का इलाका। हाँ फिर जब मेरे लड़के को ले आओ यहां से, तुम्हारे बोना, हाँ इसको ले आओ यहां से, मार देंगे इसको। ओ भाई मेरे, नबी सही बुखारी के अंदर हदीस है, किताबुल मनाकिब के अंदर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मुझे आज भी वो पत्थर मक्के के अंदर याद है जिसके सामने से मैं गुजरता था, वो मुझे सलाम करता था, पत्थर मुझे सलाम करता था। तो शुरू से ही अंबिया किराम अलैहिस्सलाम इस तरह की मौजजात, इस तरह की निशानियां उनके साथ चल रही होती थी, वो देखते होते थे। इसी तरीके से तो अपने रब की तरफ राकिब होते, इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने तो देखी थी ना, उनको तो अल्लाह ने पूरी रात दिखाई थी, ऐसी ऐसी दिखाई थी कि बात छोड़ दो, मैं और आप गौर भी नहीं करते उन्हें, अल्लाह सूरज चांद सितारे वो चीजें मैं आप नहीं देख सकते, इनको सुलेमान अलैहिस्सलाम ने चींटियों की आवाज है, सुलेमान अलैहिस्सलाम ने नहीं सुनी, किसने सुने उन्हें, हमने पढ़ा था क्या लौलान रा बुरहान रब्बे, ये भी मायल हो सकता था अगर अपने रब की निशानियों को ना देख लेता। कज़ालिक नसरफ अनहु सुआ वल फहशा, और इसी तरीके से हमने यूसुफ को बचाया बुराई से और बेहयाई से। इन्नहु मिन इबादिनल मुखलिसीन, और बेशक वो हमारे मुखलिस बंदों में से एक था। सुनो जरा बात को, दो बातें, नंबर एक ये जो ये बुरहान है ना, आप इसकी तशरीह देखें लुगत में, उलमा मुफसरीन ने जो अपनी किताबों में लिखा, बुरहान कहते हैं मजबूत दलील को, और अगर आसान तर्जुमा इसका किया जाए तो हकीकी इल्म को बुरहान कहा जाता है। वो एक ऐसी दलील है ना कि उसके आगे आदमी दूसरी को बात नहीं कर सकता, हकीकी इल्म को बुरहान कहा जाता है। आप देखें कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने एक ऐसा जुमला बयान करा है जिसमें दोनों मायने मौजूद है, पहला कि उन्होंने अपने रब के मौजजात और निशानियों को देखकर पहले से उनका बचपन से अपने रब की तरफ ज़हन था, नंबर एक। नंबर दो कि अगर वो पहले से अल्लाह की निशानियां ना देख चुका होता, जिसका मतलब क्या है कि आपके माशरे में अगर दीनी तालीमात नहीं होती, जो पहले से आपके बच्चों ने ये चीजें अगर नहीं देखी हुई है तो क्या होगा, बहम्बा बेहा, और आखिरकार वो भी फिसलेगा। कि अल्लाह ने यूसुफ अलैहिस्सलाम के लिए क्या कहा, वो फिसलता अगर उसने अपने रब की निशानियों को देखा बना। यकीन करें सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन ने जो माशरा देखा था ना, बहुत से निकल के जब आए तो उनकी कैफियत कैसी हो चुकी थी। सही बुखारी किताबुल जिहाद के अंदर रिवायत है कि वो जिहाद पे जाते, छह छह महीने आठ आठ महीने के मिशनों पे जाते, साल साल भर के मिशनों पे जाते। मैंने बताया ना शाबाब भाई, तीन चार बीवियां रखना उनके लिए कोई मसला ही नहीं था, उनके पास खादिमाएं थी सारी चीजें। शाबाब से दूर रहना उनके लिए बड़ा मुश्किल था, क्योंकि उस माशरे में तो बड़ी आदत थी। वो छह छह महीने आठ आठ महीने साल के लिए जा रहे हैं, और अब तो उनका मुकाबला रोम से शुरू हो गया है। अब वो रोम की फौज के अंदर सबसे बड़ा मसला है कि औरतें भी लड़ती हैं, औरतें भी लड़ने आती हैं, और जब औरतें लड़ने के लिए आती हैं तो मसला ये होता है कि औरतें सिपाहियों को फिसलाने के लिए दूसरी हरकतें भी करती हैं, वो वाली औरतें भी उनके साथ आती हैं। अब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक नहीं, तीन तीन चार चार सहाबा के बारे में बात आती है कि वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आके कहने के, अल्लाह के रसूल आप हमें हुक्म दें, हम खस्सी हो जाते हैं। क्या हुआ ये क्या हुआ? एक तो वजह वो उन्होंने बताई है कि ताकि वो हमें अपनी औरतों के जरिए फिसला सकें, वो तो वजह तो उन्होंने बोली है साथ, लेकिन सुनो जरा बात को, ये क्या हुआ? किसी भी तरह एक मिनट के लिए अपने आप को उस जगह रखकर सोचो, किसी भी वजह से आप इस्लाम के लिए ये काम करने के लिए तैयार हो गए? आप अल्लाह के लिए काम करने के लिए तैयार हो गए? नहीं नहीं, सोचो, जवाब नहीं दे पा रहे भाई। आपको पता है हम अल्लाह के लिए पहले खतना कर चुके हैं, तो अल्लाह के लिए खस्सी क्यों नहीं हो सकते? लेकिन फर्क है, खतना के वक्त में
अगर इन जैसे ईमान और अमाल के साथ होते हम शायद तो खतना भी ना करते। भाई मेरे प्यारे, खतना के वक्त में अगर आज जैसी बेअमली हमारे अंदर होती ना, आज जैसा जो अल्लाह से हम अपना मुंह फेर के बैठे रहते हैं, आज जैसा हमारा ईमान और तकवा होता ना, आज जैसा खतना के वक्त में, शायद हम खतना भी करते नहीं। इतने भी तकलीफ अल्लाह के लिए क्यों बर्दाश्त करूं, कुछ बात आ रही है समझ में। लेकिन उधर सहाबा को देखो आप कि यकसर कैसा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी तरबियत की है, जिना से उन्हें कितने कितनी शदीद उन्हें नफरत हो गई है कि वो अपने मिशन पर रहने के लिए कि वो फोकस अपने मिशन पर ही रखें, किसी तरह को उन्हें फिसला ना सके, वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आकर दरख्वास्त करते हैं, अल्लाह के रसूल आप हमें हुक्म दें हम खसी हो जाएं ताकि कोई हमें औरत, हम अपने मिशन पर उसी तरह लड़ते रहें। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मेरे उम्मत के मर्दों के लिए खसी होने को हराम किया है और नफ्स के काबूल के लिए रोजे रखने का हुक्म दिया है। देखते हो दाऊद अलैहिस्सलाम के लिए हदीस में अल्फाज है, एक दिन रोजा रखते थे, दूसरे दिन जिहाद करते थे, फिर तीसरे दिन रोजा रखते थे, चौथे दिन तो गौरतलब नुकता है कि यह है वो माशरा कि उस माशरे में वो जिना से बचने के लिए आखिरकार इस दर्जे पर पहुंच जाते हैं। अल्लाह ना करे हमें यह बात पता लग गई है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि अल्लाह ने मेरे उम्मत के मर्दों पे खसी होने को हराम करार दिया है। और सही बुखारी किताब निकाह में हदीस है, ऐ नौजवानों की जमात, जो तुम में से निकाह की इस्तेतात रखता है उसको चाहिए वो निकाह करे, और जो तुम में से निकाह की इस्तेतात नहीं रखता उसे चाहिए वो रोजे रखे। कि ऐसा करना उसकी यानी आंखों के नीचे रखने का और शर्मगाह की हिफाजत का जमानतदार होगा। इसकी मिसाल बिल्कुल इस तरह है, रमजान के दिन रोजों में हम क्या कर रहे होते हैं, अभी रोजे के बाद बात करें, बात नहीं कर रहा चोचो क्या नहीं, जबान की भी फाल, जबान का भी रोजा है, बात सही, हर चीज का रोजा, बीवी के पास जाता है हलाल है ना, खाना खाता है हलाल है ना, लेकिन अपने ऊपर हराम कर लेता है किसकी रजा के लिए, अल्लाह की रजा के लिए। अल्लाह की कसम ये तरबियत है, ये तरबियत है कि पूरे 11 महीने में इसी तरीके से हराम नहीं खाना है, हराम नहीं पीना है, हराम मुंह से कुछ बोलना नहीं है और हराम तरीके से अपनी शर्मगाह का इस्तेमाल करना नहीं। ये बात समझ गए हैं, समझे या नहीं, ये हमारा दीन है। देखो यूसुफ अलैहिस्सलाम के पास कोई ऑप्शन नहीं था, लेकिन अब वक्त बचा नहीं हमारे पास, अगला दर्श हम यहीं से स्टार्ट करेंगे। यूसुफ अलैहिस्सलाम के पास कोई ऑप्शन बचा नहीं था, लेकिन उन्होंने सारे ऑप्शन उठा के रखे एक तरफ, सिर्फ एक ऑप्शन क्या, माजल्लाह मैं अल्लाह की पनाह मांगता हूँ, इन्नहु ला युफ्लिहुल ज़ालिमून, ये जुल्म करने वालों को अल्लाह कभी कामयाब होने देता नहीं। शायद मैं इस तरह मार भी दिया जाऊं, कैद खाने में भी डाल दिया जाऊं, शायद ये ना करने के नतीजे में मुझ पर किसी किसी इब्तलाएं आए, लेकिन अल्लाह को नाराज करूंगा नहीं। बस अल्लाह रब्बुल इज्जत यही बात समझने की तौफीक दे कि कुछ भी क्यों ना हो जाए ऐसा काम हमसे ना हो जिससे अल्लाह रब्बुल इज्जत नाराज हो। अल्लाह रब्बुल इज्जत सब भाइयों को समझना अमल करने की तौफीक दे। वमा अलैना इल्लल बलाग।